টিটাগড় থানা এলাকায় কেন্দ্রীয় বাহিনীকে নিয়ে রুটমার্চ, উপস্থিত নগরপাল। নিশিদিন ডায়াগনস্টিক সেন্টার, এ কমপ্লিট ডায়াগনস্টিক সলিউশন। আমাদের ঠিকানা 144/1 সেন্টার রোড, আনন্দপুরি, ব্যারাকপুর, কলকাতা 122। আমাদের যোগাযোগ 9875338719। টিটাগড় থানা এলাকার অন্তর্গত বিভিন্ন স্পর্শকাতর অঞ্চলে কেন্দ্রীয় বাহিনীর জওয়ানদের নিয়ে রুটমার্চ ব্যারাকপুর পুলিশ কমিশনারেটের নগরপাল অলোক রাজুরিয়ার। টিটাগড় এপি দেবী রোড, বাঁশবাগান, উড়নপাড়া, জিসি রোড, আলী হায়দার রোডে রুটমার্চ করেন নগরপাল। তার সাথে উপস্থিত ছিলেন ব্যারাকপুর পুলিশ কমিশনারেটের উপনগরপাল মধ্য ডক্টর কুলদীপ সোনেওয়াল, সহনগরপাল ব্যারাকপুর মোহাম্মদ বদরুজ্জামান, টিটাগড় থানার ভারপ্রাপ্ত পুলিশ আধিকারিক তাপস কুমার নস্কর সহ কেন্দ্রীয় বাহিনীর আধিকারিক ও জওয়ানেরা। এই দিন সাধারণ মানুষের সাথে কথা বলেন নগরপাল, জানতে চান এলাকার পরিস্থিতি এবং গত নির্বাচনে কেমনভাবে নির্বাচন সংগঠিত হয়েছিল। সংবাদ মাধ্যমের মুখোমুখি হয়ে ব্যারাকপুর পুলিশ কমিশনারেটের নগরপাল অলোক রাজুরিয়া জানান, আপাতত 6 কোম্পানি কেন্দ্রীয় বাহিনী আনা হয়েছে ব্যারাকপুর পুলিশ কমিশনারেটে রুটমার্চ করে সাধারণ মানুষের আস্থা বৃদ্ধি করতে। ঘুরলেন এবং মানুষের মধ্যে কি বিল্ডআপ করতে? দেখুন, এই উড়ানপাড়া আমরা ঘুরলাম, যে আমাদের সেন্সিটিভ এলাকা আছে, তো ইলেকশন কমিশনেও ম্যান্ডেট আছে, আর আমাদের রামনবমী, ঈদ এই সব মিলিয়ে এটা এলাকাটায় দেখলাম, মানুষকে মানুষ কাছ থেকে জানতে চাইলাম কেমন আমাদের কেমন এলাকা আছে। বাকি ভোট প্রক্রিয়া হোক, আমাদের রামনবমী হোক, ঈদ হোক, সবাই ভালোভাবে হোক, সেটা তার জন্য ওদেরকে আশ্বস্ত করলাম, সেটা ভাষা কিছু ভালোভাবে হবে। হ্যাঁ, সাধারণ মানুষদের সঙ্গে কথা বললাম, ওনারাও বললেন কি না এলাকা এখন অনেকটা শান্ত আছে, আগে সমস্যা ছিল, এখন এলাকাটা ওনারা বললেন শান্ত আছে। আর আপনারা জানেন আমরা এখানে বিট পুলিশিং এর ব্যবস্থাটা করেছি, তো উনি বললেন হ্যাঁ বিট যে অফিসার আসে সে রেগুলারলি আসে, এভরিডে ও আসে, আর এখন এলাকাটা ঠিক আছে। বাকি সিএপিএফ দের কে নিয়ে, সিএপিএফ দেখলে ওরাও আশ্বস্ত হয়, ভোট প্রক্রিয়ায় ওরা ভালোভাবে ভোট প্রক্রিয়া হবে, পরিচালনা ভালোভাবে হবে, তারা আশ্বাসন পায়। আর আমার মনে হয় পুরোই ব্যারাকপুর পুলিশ কমিশনারেট যেটা একটা সেন্সিটিভ এলাকা আছে, বরাবরই আছে, ওখানে এই ভোট প্রক্রিয়াটা ভালোভাবে হবে। না দেখুন, এটা তো কমিশন ডিসাইড করে, এখন পর্যন্ত অনলি আমরা যে এরিয়া ডমিনেশনের জন্য 6টা কোম্পানি আছে, 6টা কোম্পানি প্রত্যেক দিনে যেটা যেভাবে ওদের রুটটা চিহ্নিত করা হয়েছে, সেন্সিটিভ এলাকা হোক, এই এইগুলো টহলদারি করছে। থ্যাংক ইউ। आप लोग टीटागढ़ थाने में? कौन से वार्ड में? 8 नंबर। लास्ट जब इलेक्शन हुआ था 21 का, तो शांतिपूर्वक हुआ था या फिर कोई समस्या हुई थी? शांतिपूर्वक हुआ था। अभी कोई समस्या? प्रचार आरंभ हुआ है क्या? कोई प्रचार आरंभ हुआ है? अभी कोई प्रचार ही आरंभ नहीं हुआ है। कोई क्रिमिनल्स वगैरह? कोई समस्या नहीं है? प्रचार आरंभ भी हुआ नहीं? ठीक रहा। आप यहाँ के वोटर हैं? यहाँ के वोटर हैं? आपके पिताजी आए हैं? अच्छा, आपका यहाँ का है, तो आपके पिताजी बिहार के थे, आपका यहाँ का जन्म है, आपके बच्चे आपको घर का है, ये सामने वाला है। परमा क्यों रहे हो? पढ़े हो तो? ये पढ़ता है? नहीं, काम करता है। कहाँ? लड्डू करता है। अच्छा, ये बताओ वोट दे के क्या होगा, क्या ये बताओ ना। ये तो नहीं पता, वोट दे के होगा तो तुम्हारा वो बनवाया कौन है, वोटर कार्ड? वोटर कार्ड आप लोग बनवाए, बड़ा अच्छा काम। अरे वोट दे के तो भाई बहुत बड़ा काम होगा, तुम्हारा नेता कौन होगा वो डिसाइड करोगे ना। चलो ठीक है। और जरा ताले एक सिंगल बूथ, সিঙ্গল বুথ, তাহলে পোলিং পার্টি হবে আমাদের, 5 জন থাকবে তো মিনিমাম, পোলিং পার্টি 5 জন থাকবে।
पांच जन एक रूम में थे, हो जाए तो उधर अरेंजमेंट था, और फोर्थ का हमारे चार जन था, पांच जन हो गए उनका, हो जाए तो देखे नहीं जो सुन इलाके में क्या बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं ये तो बड़ा आपका बदनाम इलाका है। हम आए थे तो वो बम गिरा था ना स्कूल में, उस तरफ हाँ एक बच्चा बम मार दिया था उस रोड में, ये नहीं अच्छा यहाँ शांति रहती है, पिछली बार वोट कैसा हुआ ठीक था, बट इस पूरे के इलाके को उड़ान पारा ही बोलते हैं, कोई कारण क्यों नाम बोलते हैं इसको उड़ान पारा, ब्रिटिश टाइम का ब्रिटिश टाइम यहाँ पे सब हिंदुस्तानी जवान बोलते हैं, हिंदी वाले नहीं बोलते, यहाँ पे बोलने वाले नहीं है, और यहाँ पे हिंदू मुस्लिम आस पास में रहते हैं, पारा भाई ज्वाइंट ज्वाइंट दो चार क्या बनाते हैं बिरयानी अलीम को स्पेशल इसी समय के लिए, अभी क्या हिसाब से देखते हैं आप अलीम को, हाँ ये बढ़िया बनाते हैं ये नहीं बनाते हैं, पिछली बार यहाँ पे वोट कहाँ हुआ था अभी जाके में शांति है, लेकिन उड़ान पर नाम क्यों बदनाम, क्या समस्या क्या हुआ करती है, अभी कोई यहाँ पे क्रिमिनल वगैरह तो नहीं है पक्का, नए वोटर हो पहली बार वोट दोगे, चारों पहली बार वोट दोगे, अच्छा ये बताओ तो वोट देके क्या करोगे, क्या आने वाले हाँ नहीं ये नए वाले जो है वोट देके क्या करोगे बताओ, नमस्कार क्या हाल चाल है इलाके में, गिरफ्तार हुआ कुछ, हाँ सर हो गई नमाज अदा हो गई, आपका आपका घर कहाँ है, इसी ये कौन सा वार्ड है, चार नंबर वार्ड, पिछली बार का यहाँ इलेक्शन कैसा रहा था, अच्छा रहा, कोई समस्या यहाँ वैसे इलाके में शांति है, कोई भी दादागिरी गुंडागर्दी तो नहीं है, आप बता दीजिए खुले, नहीं सर ऐसा कोई बात नहीं है, बहुत नहीं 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 बड़े बाबू उनके सामने कैसे बताएंगे, कहाँ है अच्छा आप काउंसलर है, क्या नाम है आपका, ठीक है राम नवमी का भी प्रोसेशन निकलेगा, यहाँ से जाता है क्या, ठीक है चलिए बहुत अच्छी बात, चलिए करवाइए ज्योतिर्मय विद्या केंद्र स्कूल में, वोट देने में जाने में कोई समस्या होती है, कोई समस्या नहीं, कोई पिछली बार वोट देने में कोई डराया धमकाया, नहीं नहीं कोई बात नहीं, अभी कोई वोट मांगने आया कि नहीं आया, अभी तक कोई नहीं आया सर, अभी तो आ रहा है, थोड़ी देरी में है ना, अभी तो मई में है हम लोग का, किस पेज में आप बताइए, 20 मई में, किस पेज में हम 20 मई को, हाँ अच्छा बहुत अच्छा जानकारी आपको सही, 5वें फेज में हम लोग थोड़े दिन में स्टार्ट होगा आप लोगों के पास में आएंगे, Thank you.
সাধ্যের মধ্যে স্বপ্নের ফ্ল্যাট খুঁজছেন। লাবণ্য গ্রুপের পক্ষ থেকে ব্যারাকপুর হরিসভা মন্দিরের নিকটে সোনাঝুরি আবাসন, থাকছে লিফট, টপ ফ্লোর, সেট, 0% জিএসটি, এছাড়াও থাকছে ব্যাংক লোনের সুব্যবস্থা। ফ্ল্যাট বুকিং চলছে, আমাদের যোগাযোগ 7278200456।